हेलो दोस्तों। तो अब खांसी का मौसम स्टार्ट हो चुका है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्हें खांसी की दिक्कत होती है। बहुत ज़्यादा सर्दियों में खांसी आती है, कफ होता है, उनकी खांसी ठीक नहीं होती है। बहुत सारी दवाई खाते हैं लेकिन खांसी ठीक नहीं होती है। तो मैं आपको एक ऐसे आयुर्वेदिक में इलाज बताऊंगा जिससे आपको खांसी से छुटकारा मिल जाएगा। तो मैं बात कर रहा हूँ डाबर का सीतोफलादी चूर्ण के बारे में, जो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। ये आपको रोज रात को गर्म पानी से लेना है, सुबह और शाम। इससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। पूरे तरीके से आयुर्वेदिक है, कोई साइड इफेक्ट इसके नहीं है। ये 170 इसका एमआरपी है, किसी भी कीमत से आपको मिल जाएगा। डाबर का ही आपको लेना है।